एक आदमी अपने डॉगी को बहुत मारता था। एक दिन भागते भागते डॉगी नदी में गिर जाता है और बहते बहते एक जंगल में पहुंच जाता है। वहां एक दयालु खरगोश उसकी देखभाल करने लगता है। डॉगी भी उसका खूब ख्याल रखता है और दोनों में गहरी दोस्ती हो जाती है। एक दिन एक आदमी उस खरगोश को पकड़ लेता है और ले जाने लगता है। डॉगी उसे देख लेता है और पुलिस के पास जाकर सारी बातें बताता है। पुलिस उस डॉगी के साथ जाती है और उस दुष्ट व्यक्ति को पकड़ कर ले जाती है और खरगोश को छुड़ा लेती है। इस तरह डॉगी भी अपनी दोस्ती निभाने में कोई कसर नहीं छोड़ता है। तो ऐसी स्टोरी देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें एसएमएस शॉर्ट्स चैनल को।